दोस्तों अक्सर आप कभी न कभी अपना अंगूठा चूसे होंगे, लेकिन नंबर आपको वन। पता है कि एक बच्चा को अंगूठा चूसने की आदत माँ के गर्भ में ही हो जाती है। दोस्तों नंबर टू। न्यूरोलॉजिस्ट कहता है कि एक बच्चा अपने जन्म के कुछ वर्षों तक सपने नहीं देख सकता है। एक नंबर नवजात थ्री। शिशु की आंत 11 फीट लंबी हो जाती है, लेकिन वह जब बड़ा हो जाता है तो उसकी आंत दोगुनी हो। क्या आपको पता है कि नंबर एक फोर। नवजात शिशु की माँ बच्चे की 2 वर्षों तक उन्हें 6 महीनों का नींद का त्याग करना पड़ता है। तो आपको यह नंबर बात जानकर हैरानी होगी कि एक बच्चा भाषण सुनने की वजह गाना सुनने में वो अधिक देर तक शांत रह सकता है।